All right, students, welcome back. Let us start with noun 3 from rule number 10, students. So you can see here two different questions of rule number 10. The first question asks you, cattle or cattles are grazing. Maveshi char rahe. Tell me, what should be the right answer? The right answer for this would be cattle, without S. You must be thinking the verb is plural here, then why didn't we use the ES one? I'll tell you the reason afterwards. Now see question number 2. Police is or are firing? The answer, correct verb would be are. If you put is, that would be wrong. See students, what is the rule? Rule number 10 says that some nouns, these are what? Cattle, police, these are what? These are nouns. Rule number 10 says that some nouns, they appear to be singular, but in actual, they are plural. ये दिखते singular है, मानेगी, इसमें S, ES नहीं लगा होता है, और ना ही आप S और ES लगा सकते हो. These nouns look singular, but in actual, they are plural. And henceforth, we use plural verb with it. Did you get that? These nouns, cattle, poultry, children, people, these nouns are already plural. They just look singular. And hence, we use plural verb with it, students. So please note down the question, students. Then afterwards I'll write down the rule also. So students, I have written down the rule here on the board. So please note down the rule. Some nouns look singular, but are actually plural. And so it takes plural verb. कुछ नाम ऐसे होते हैं जो दिखते क्या है? वो दिखते singular है. उनमें S, ES नहीं लगा होता है. But वो होते क्या है in actual? वो होते हैं plural. और इसलिए उनके साथ verb भी हम plural वाला लगाते हैं. And mind you, we cannot use, हम इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं ऐसे noun के साथ S या फिर ES. ये already plural है. For example, I am writing down some of the examples also, students. For example, poultry, people, children, these are some of the most common example which you will come across. So please note down the rule, students. Thank you. Alright students, now let us begin with rule number 11. See, first question, politics is or are dirty game? Tell me. The correct answer for the first question would be is. Now come to second question, measles or measles is a disease? Tell me, measles ek bimari. The correct answer for this would be measles. Now, why so? I'll tell you the rule now. See, rule number 11 says that some nouns, politics, measles, what are they? They are noun. The rule says some nouns, they look plural. And mind you, this rule number 10 is just opposite of rule number 11. Ye theek ulta hai rule number 10 ka. Theek ulta hai. Yahan pe kya hai? Yahan pe ye hai bachcho. कि कुछ नाउन ऐसे होते हैं जो दिखता प्लूरल है. वहां पे दिख रहा था सिंगुलर, यहां पे दिख रहा है प्लूरल. ये दिख रहा है प्लूरल, इसमें आप देख सकते हो एस लगा है, ईएस लगा है, ये दिख रहा है प्लूरल, बट दिस इज नॉट प्लूरल, बट इन एक्चुअल दे आर सिंगुलर. ठीक है, और रूल नंबर 10 में क्या था? वो दिख रहा था सिंगुलर पर था प्लूरल. और रूल नंबर 11 में क्या है? ये नाउन कुछ ऐसे हैं जो दिख रहा है प्लूरल बट है सिंगुलर. Politics dikhta plural hai, but this noun is a singular noun. And hence, we used singular verb. Now, come here. In question number 2, measles naam ka koi shabd nahi hota hai. Aisa koi bimari nahi hota hai. The correct answer is measles. With S. Agar aap S hata dete ho, to phir ye bimari ka naam nahi reh jata hai. So, this noun is complete only with when you add S or ES. So students, rule says some noun looks plural but are in actual singular, and hence it takes singular verb only. Please note down the question, student. So students, I have written the rule number 11 on the board. Please note down the rule. The rule says kuch noun dikhte plural hai but wo hote singular hai, aur isliye unke saath hum singular verb ka hi istemal karte hain. Kuch aur example maine yahan pe likha hai, jaise physics, economics, innings, ethics.
These are some of the nouns which actually looks plural because उनके साथ s और es लगा है, but ये plural है नहीं, ये singular है, और इसलिए आप इनके साथ जब भी verb लगाओगे singular verb ही लगाओगे students. And अगर आप इनमें से s हटा देते हो, जैसे inning से अगर आपने s या es हटा दिया, तो ये गलत नाम हो जाएगा. I hope you have got this point, this rule. So please note down the rule. So students, let us begin with rule number 12. Two different questions I have mentioned on the board. The first question asks you, deer or deers? Hiran. Hirne daur rahi hai, hiran daur raha hai. What would you say? See, the first question, the correct answer would be deer, and both is correct. Either you say is or you say are. Both is correct. I'll tell you how. Now come to second question. If you tell deers, that would be wrong. And mind you, deers naam ka koi noun nahi hai. कोई नाम नाउन नहीं है. नाउ कम टू सेकेंड क्वेश्चन, सेम थिंग, ज्यूरी, बोथ वन इज करेक्ट एंड ज्यूरीज इज अ रॉन्ग नाउन. आई टेल यू हाउ. सी, फॉर दिस वी हैव रूल नंबर 12 हियर व्हिच सेज, जो कहता है कि कुछ ऐसे नाउन भी हैं जो कि दोनों हैं. दोनों से मेरा मतलब है सिंगुलर भी है और प्लूरल भी है. अब ये कैसे हुआ भाई? ऐसा है, ठीक है, जैसे कुछ ऐसे नाउन थे जो सिर्फ सिंगुलर थे, कुछ ऐसे नाउन थे जो सिर्फ प्लूरल थे, और यहां पे कुछ ऐसे नाउन की मैं बात कर रहा हूं जो दोनों हैं, जैसे डियर, शीप, टीम, क्रू, ज्यूरी, ये दोनों हैं. आप तो इसलिए इनके साथ आप दोनों तरह के वर्ब का इस्तेमाल कर सकते हो, आइदर सिंगुलर और प्लूरल. इसलिए मैंने दोनों के जगह पे टिक किया है. अगर आप ये कहते हो डियर इज रनिंग, सही है. अगर आप ये कहते हो डियर आर रनिंग, वो भी सही है. बट अगर आप ये कहते हो डियर्स, तो गलत हो जाएगा. क्यों गलत हो जाएगा? क्योंकि डियर ऑलरेडी प्लूरल भी है, ठीक है, और डियर ऑलरेडी सिंगुलर भी है. तो आप डियर के साथ चाहो कुछ भी लगाओ, सिंगुलर लगाओ, प्लूरल लगाओ, नो मैटर. एंड हेंस फोर्थ कुछ और एग्जांपल्स भी है, जैसे टीम, क्रू, ज्यूरी, है ना, इन सब के साथ आप चाहे जो भी नाउन लगाओ, ऑल आर करेक्ट. ऑलराइट स्टूडेंट्स, एंड सेम गोज विद दिस नाउन ऑल्सो, ज्यूरी. ज्यूरी इस नाम का कोई नाउन नहीं है, इसको आप प्लूरल नहीं बना सकते, क्योंकि ज्यूरी इज ऑलरेडी प्लूरल एंड ज्यूरी इज ऑलरेडी सिंगुलर. इसलिए आप इसके साथ कोई भी वर्ब लगाओ, ज्यूरी हैज पास्ड द ऑर्डर, दैट इज ऑल्सो करेक्ट. ज्यूरी हैव पास्ड द ऑर्डर, दैट इज ऑल्सो करेक्ट. स्टूडेंट्स, सो स्टूडेंट्स प्लीज नोट डाउन द क्वेश्चन, देन आई विल राइट डाउन द रूल ऑल्सो. ऑलराइट स्टूडेंट्स, सो टुडे ऑल द रूल्स which we would be learning, all the rules are singular and plural concentric. जो भी रूल आज हम लोग पढ़ेंगे, सारा का सारा या तो सिंगुलर या प्लूरल के बारे में होगा, ठीक है, बिकॉज सिंगुलर एंड प्लूरलिटी आर वेरी इंपॉर्टेंट पिलर्स ऑफ दिस चैप्टर नाउ, ठीक है. तो स्टूडेंट्स सी, दिस इज द काइंड ऑफ रूल इन विच मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट आई फाइंड दे गेट कन्फ्यूज, एंड टूडे आई विल क्लियर आउट योर कन्फ्यूजन. स्टूडेंट्स try to answer the questions. First one, trouser ya trousers? First tell me this. The correct answer would always be trousers. And henceforth, baki teen mein bhi kya ho jayega? Trousers, trousers, trousers. Sab mein trousers. Because trouser is a wrong word. That's a wrong noun. That's a wrong noun. Trouser naam ka koi noun nahi hota hai. And now tell me students, ye to ek question solve ho gaya. Now, what about the verbs? इनके साथ हम क्या वर्ब इस्तेमाल करेंगे? तो फर्स्ट वन के साथ होगा बच्चों क्या होगा? आर. सेकेंड वन के साथ आर. थर्ड वन के साथ इज. एंड द फोर्थ वन के साथ आर. सी स्टूडेंट्स, तो व्हाट इज द रूल, हाउ दिस वर्क्स? फॉर दिस विल लर्न रूल नंबर 13. स्टूडेंट्स, रूल नंबर 13 ये बताता है बच्चों कि कुछ ऐसे नाउन हैं, सम ऑफ द नाउन्स आर ऑलवेज प्लूरल एंड हेंस उनके साथ हमेशा एस और ईएस लगा रहेगा. कुछ नाउन ऐसे हैं जो हमेशा हमेशा प्लूरल ही रहता है, जैसे कि सॉक्स, मोजे, ट्राउजर्स, पैंट. सम मोर एग्जांपल्स आई एम टेलिंग यू, लाइक शूज, दे आर ऑलवेज प्लूरल. इनमें से आप एस एस नहीं हटा सकते. शूज से अगर आप एस हटा दोगे तो वो गलत नाम हो जाएगा. ट्राउजर से अगर आप एस हटा दोगे गलत नाम हो जाएगा. स्पेक्टिकल्स, इसके साथ जब भी रहेगा एस लगेगा ही. बायनोकुलर्स, दूरबीन, उसके ये शब्द जब भी इस्तेमाल होगा, ये नाउन जब भी इस्तेमाल होगा, इसके साथ एस और एस लगा रहेगा. यू कैन नॉट रिमूव एस और एस विद देम, विद दीज नाउन्स.
और ये कुछ ऐसे नाउन का मैंने एग्जाम्पल लिया है जो हमेशा हमेशा प्लूरल ही रहता है और इसीलिए ये हमेशा हमेशा प्लूरल वर्ब ही लेता है। बट एक एक्सेप्शन है जो कि थर्ड क्वेश्चन में आप देख सकते हो। आप देख सकते हो हर जगह मैंने प्लूरल वर्ब लगाया है, आप देख सकते हो हर जगह एस लगा है, चारों केस में नाउन के साथ एस या ईएस लगा है और हमेशा लगा भी रहता है, हटा नहीं सकते। बट एक एक्सेप्शन है जहां पे ये नाउन सिंगुलर वर्ब लेता है। एंड व्हाट इज दैट एक्सेप्शन? अगर इस नाउन के पहले आप अ पेयर लगा दो, इस नाउन को, ऐसे नाउन्स को, सॉक्स, शूज, बायनोकुलर्स, स्पेक्टिकल्स, ऐसे नाउनों को, ऐसे संज्ञाओं को अगर आपको सिंगुलर बनाना है तो आप क्या करोगे? उस नाउन के पहले अ पेयर लगा दोगे। सिर्फ यही इकलौता एक केस है जहां पे ये नाउन सिंगुलर बनता है, बाकी हर एक केस में ये नाउन प्लूरल ही रहता है और प्लूरल ही वर्ब लेता है। सिर्फ थर्ड ही एक ऐसा केस है जहां पे ये नाउन सिंगुलर बना है और जहां पे ये सिंगुलर वर्ब लेता है या लेता है। ऑलराइट स्टूडेंट्स, सो दीज आर फोर क्वेश्चंस। प्लीज नोट डाउन द क्वेश्चंस फर्स्ट, देन आई राइट डाउन द रूल। सो स्टूडेंट्स, आई हैव रिटन द रूल्स आल्सो ऑन द बोर्ड। रूल नंबर 13, कुछ नाउन ऐसे होते हैं जो हमेशा प्लूरल होता है और इसलिए ऐसे नाउन के साथ हमेशा एस और ईएस लगा होता है, आप हटा नहीं सकते ऐसे नाउन के साथ, और ऐसे नाउन को प्लूरल, ऐसे नाउन के साथ हमेशा प्लूरल वर्ब ही लगता है, दे ऑलवेज टेक प्लूरल वर्ब। नोट में ये लिखा है बच्चों कि दीज नाउन कैन ओनली बी मेड सिंगुलर बाय एडिंग अ पेयर बिफोर देम। ऐसे नाउनों को सिर्फ हम सिंगुलर तभी बना सकते हैं जब हमने ऐसे नाउन्स के पहले अ पेयर शब्द लगाया हो। एग्जांपल्स आई हैव रिटन ऑन द बोर्ड अबव, स्पेक्टिकल्स, शूज, सॉक्स, बायनोकुलर्स, देयर आर सेवरल एग्जांपल्स। सो प्लीज नोट डाउन द रूल स्टूडेंट्स, मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट रूल। सो स्टूडेंट्स, लेट अस बिगिन विद रूल नंबर 14। यू कैन सी टू डिफरेंट क्वेश्चंस हियर ऑन द बोर्ड। The first question says, hair or hairs, is or are long black, बाल लंबे काले हैं। Second question says, furniture या furnitures, these are some of the most common nouns which we often use, was or were broken. So tell me students, what about the first question, hair or hairs, single hair or plural hair? It would be always singular. Is or are? It would be always is. What about hairs? क्या होगा अगर हम लोग hairs करते तो? वो एक गलत नाउन हो जाता, हेयर के साथ आप एस या ईएस नहीं लगा सकते और इसलिए हम लोग प्लूरल वर्ब का भी इस्तेमाल नहीं कर सकते, कभी भी नहीं। अब आ जाइए फर्नीचर में, इन फर्नीचर आल्सो इट वुड बी द फर्स्ट वन एंड द वर्ब वुड बी सिंगुलर ओनली। सो नाउ वी विल लर्न ये कैसे होता है, हाउ डज दिस वर्क। फॉर दिस वी हैव रूल नंबर 14 स्टूडेंट्स, व्हिच सेज, जो बताता है हमें कि कुछ नाउन ऐसे है। अब ये रूल नंबर 13 का जस्ट ऑपोजिट है। रूल नंबर 13 में क्या था कि कुछ नाउन ऐसे थे जो हमेशा प्लूरल रहता था, जैसे सीजर्स, शूज, सॉक्स, हमने बात किया था। अब रूल नंबर 14 जस्ट ऑपोजिट है रूल नंबर 13 का। अब यहां पे कुछ ऐसे नाउन्स की हम बात करेंगे जो हमेशा सिंगुलर ही रहता है, जैसे हेयर, फर्नीचर, क्रॉकरी, है ना, दे आर ऑलवेज सिंगुलर। इनके साथ आप और एस ई एस नहीं लगा सकते, अब ये हमेशा सिंगुलर रहते हैं इसलिए आप इनके साथ एस और ईएस लगा ही नहीं सकते। सीनरी कभी भी एस ई एस नहीं लगा सकते, कभी भी एस ई एस नहीं लगा सकते, क्यों? क्योंकि रूल नंबर 14 सेज दीज नाउन्स आर ऑलवेज सिंगुलर, और इसलिए अब चूंकि सब्जेक्ट सिंगुलर हमेशा रहता है इसलिए इनके साथ इस्तेमाल होने वाला वर्ब भी हमेशा क्या रहेगा, सिंगुलर ही रहेगा। That's why I put is in the first one and was in the second one, students. I hope you have understood the rule. So please note down the questions, then I'll tell the rule. So students, I have mentioned the rule also on the board. कि कुछ नाउन ऐसे होते हैं जो हमेशा सिंगुलर होता है और इसलिए इन नाउन के साथ आप एस और ईएस नहीं लगा सकते और इसलिए हमेशा सिंगुलर वर्ब ही लेता है। कुछ और एग्जाम्पल मैंने नीचे लिख दिया है, जैसे लगेज, सीनरी, crockery, these are some more examples, student. So that's all for today, students. So today all the rules were about singular and plural. I hope you have understood. If not, please let me know. That's all for today, class. Thank you. See you in noun.